और वही आपका पीछा करता है जिसने आपके घर में घुसने की कोशिश की है? मुझे नहीं पता कि ये वही है। वो आपका बॉयफ्रेंड तो नहीं है? एक्सक्यूज मी? बहुत सी झूठी रिपोर्ट्स आती हैं जिसमें अपने बॉयफ्रेंड्स को स्टॉकर बताकर लड़कियां इल्जाम लगाती हैं उन पर। बॉयफ्रेंड तो नहीं है ना आपका? वो तुम क्यों इतना डर रहे हो? चलो अंदर चल के देखते हैं। कोड एंटर कीजिए। जी वो याद नहीं है क्या? 1784। आपकी देखभाल करना ये डिटेक्टिव का काम नहीं होता है, बॉयफ्रेंड का काम होता है। तो हो जाए कुछ सवाल जवाब। बहुत थकी हुई हो? मैं भी बहुत थक चुका हूं, कल पूरी रात सो नहीं पाया। खैर छोड़ो, थोड़ी देर और से। तुम्हारे कहने के मुताबिक उस वक्त किसी ने तो किम सुंग हो को बहुत ही बुरी तरह से जान से मार दिया जब तुम पुलिस को फोन करने के लिए बाहर निकली थी। फॉरेंसिक्स को कुछ ट्रेसेस मिले हैं जिससे कि साफ पता चलता है कि मिस्टर किम ने उस आदमी से खुद को बचाने की बहुत कोशिश की थी जो तुम्हारे स्टूडियो में काम करता है। बात करते वक्त नजरों से नजरें मिलाओ, मेरी तरफ देखो, मेरी आंखों में। किसी तीसरे आदमी से लड़ाई के सबूत मिले हैं। इसका मतलब है तुम्हारे घर पर कोई और भी था और वो खूनी था जिसको तुम जानती हो। ये तस्वीर देखकर तुमको कुछ याद आ जाए। तुम्हारे फ्लैट का नंबर जेनिटर ने ही किम को बताया है ना? किम ने कहा था कि उसे तुम्हारा वॉलेट मिला था। बताओ ऐसा क्यों किया तुमने? बताओ क्यों किया तुमने? मैंने कुछ नहीं किया। ये तो एकदम साफ है कि तुमने किसी को किम को मारने के लिए कहा और पुलिस को बुलाकर खुद को विक्टिम बनाने की कोशिश कर रही हो। कौन है वो? तुम्हारे घर में मुझे मर्दों की चीजें मिली हैं। फॉरेंसिक वालों का कॉल आया था, उन्हें कुछ भी नहीं मिला वहां पे। देखिए, किम के खून में बेहोशी की दवा मिली हुई है। उस कमीने ने किम सुंग हो पर हमला किया और क्लोरोफॉर्म का इस्तेमाल करके उसे बेहोश किया। बिल्कुल, इसी तरह मैं भी इस पहेली को हल करना चाहता हूँ और केस को खत्म करना चाहता हूँ। लेकिन उस लड़की ने पहले भी कई बार रिपोर्ट की है, ये कहते हुए कि कोई उसके घर में घुसने की कोशिश कर रहा था। नए मैनेजर अगले हफ्ते से ज्वाइन करने वाले हैं, तो परेशान मत होना। कोशिश करो कि खुश रहो और अपना काम अच्छे से करते रहो। बाकी चीजों के लिए मैं हूं। सॉरी, मैं लेट हो गई। जियोमिन, क्या मैं तुमसे बात कर सकता हूं?
तुम्हें आराम करने की जरूरत है। मैं बिना नोटिस के ज्यादा लंबी छुट्टी नहीं ले सकती। लेकिन हम तुम्हारी सिचुएशन जानते हैं, तुम्हारे लिए ये बहुत मुश्किल होगा। देखो, तुम जानती हो, मैं तुम्हें कॉल करने वाला था, तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताने वाला था। उस बारे में बात करना बहुत ही जरूरी है। वो काफी अच्छे इंसान थे, मुझे उनके लिए बहुत बुरा लग रहा है। मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा। क्या तुम्हें लगता है सच में गैंगमैन अंतिम संस्कार में आई थी? मैंने तो उसे वहां नहीं देखा। गैंगमैन पुलिस हिरासत में है, एक मुजरिम की तरह। एक मुजरिम की तरह? बाप रे, अब तक कुछ भी प्रूव नहीं हुआ है। उसे इस तरह मुजरिम कहना गलत है, ये तुम भी जानती हो। तो ऐसा क्यों बोल रही हो? अगर ये सच हुआ तो क्या होगा? क्या था? यकीन ही नहीं हो रहा कि ये सब हुआ है। उसे कोई अच्छा वकील करना होगा। गैंगमैन, सब ठीक है? सुनो, एक मिनट। गैंगमैन, योजू, हमारी बातें खत्म नहीं हुई हैं अभी। एक्सक्यूज मी, क्या मैं सर्विलेंस कैमरास की क्लिप्स देख सकती हूँ? मुझे 6th फ्लोर की कॉरिडोर वाली क्लिप देखनी है। कॉरिडोर वाली? असल में कॉरिडोर पे जो कैमरे लगे हैं वो खराब है। एलिवेटर वाला कैमरा ही काफी होता है चेक करने के लिए कौन आ रहा है कौन जा रहा है। वो वैसे आप क्या देखना चाहती हैं? उस रात किसी ने मेरे दरवाजे पर नॉक किया था, मैं वही चेक करना चाहती हूँ। वहाँ एक सिगरेट का टुकड़ा भी पड़ा हुआ था। वो तो इस बिल्डिंग में रहने वाले किसी का भी हो सकता है। इस बिल्डिंग में? देखिए, जब लोग शराब पी करके आते हैं तो कई बार गलत दरवाजे पे नॉक कर देते हैं। मैं एक बार अंदर चेक कर लेता हूँ। ठीक है। जी ठीक है। यहाँ तो और कोई नहीं है। ठीक है, थैंक यू सो मच।
मैं जोगिंग मिन बोल रही हूँ। मैं कुछ दिन पहले फ्लैट देखने आई थी। मैं वहाँ 1-2 दिन के अंदर ही शिफ्ट होना चाहती हूँ। उस रात किसी ने मेरे दरवाजे पर नॉक किया था। मैं देखना चाहती हूँ कि वो इसी बिल्डिंग में रहने वाला कोई है क्या। वो तो इस बिल्डिंग में रहने वाले किसी का भी हो सकता है। कोई है? मुझे लगता है कि या तो कांग तेरे फ्लैट में पहले से छिपकर बैठी थी या फिर शायद मिस्टर किम के पास कांग के घर की चाबी थी। उसने कल तेरा क्रेडिट कार्ड यूज किया। ये देख, बिल्डिंग के पास वाले किसी स्टोर में शायद कुछ खरीदने गई थी। $3.20। क्या खरीदा होगा? और टाइम भी सेम है। देख, 8 PM। नहीं, सैटरडे को 1 बजे दोपहर को। सैटरडे 1 PM। क्या उसे कॉल करना चाहिए? लेकिन उसे बोलूं क्या? बस कंफर्म कर कि वो कांग है या नहीं।
फोन नहीं उठाया? तो फिर उसे मैसेज करते हैं। बहुत टाइम हो गया तुझसे बात नहीं हुई, मुझे कॉल कर। अब तक देखा नहीं। मुझे जाना पड़ेगा। कहाँ जा रही है? अरे मैं उससे मिलने के लिए स्टोर जा रही हूँ। तू पागल हो गई है क्या? पुलिस को कॉल करना। फिर वो मुझे ही सस्पेक्ट समझ लेंगे। पर ऐसे कैसे? तू विक्टिम है, सस्पेक्ट नहीं। यही तो मैं जानना चाहती हूँ कि मुझे सस्पेक्ट क्यों माना जा रहा है और काम से भी निकाल दिया गया है मुझे। अब मैं क्या करूँ? 1 मिनट रुक। अब चलते हैं। कहाँ चलते हैं? उसी स्टोर में। और कहाँ? नहीं, तू नहीं आएगी। ये मेरी प्रॉब्लम है। मैं सैटरडे के दिन यहाँ काम करने आई हूँ ताकि उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन निकाल सकूं। और तू चाहती है मैं कुछ ना करूं? अगर तू वहां अकेली जाएगी तो वो तुझे सस्पेक्ट ही समझेंगे, समझी? मुझे आने दे। चल चलते हैं। यही होगा, $3.20। पर कुछ और भी तो हो सकता है। मतलब एक सैंडविच और दूध मिलाकर भी $3.2 होते हैं। देख, वो डिस्काउंट वाली कॉफी भी अगर खरीदती है तो $3.2 ही होते हैं। याद रखना, वो हर रोज एक ही चीज खरीदती है। भूख लगी है? ब्लाइंडेड के बारे में क्या ख्याल है? मेरे हाई स्कूल का एक दोस्त है, उसका भाई है, जूडो और जित्सु दोनों में चैंपियन है। उसकी गर्दन देखनी चाहिए। डॉनली को तो जानती है ना, उसके जैसा ही है। बस फैशन में थोड़ा सा अजीब सेंस है। पर तू उसे डेट करेगी तो उसे सिखा सकती है। बता, उससे बात करूं क्या? ये देख, उसे कैसे पता ये मैं हूँ? लिखा है हाय यूजू। $3.20। एक बज गए। वो रही वहां। हमें अलग होना होगा। आज तो उसे ढूंढ कर रहेंगे। अलग होकर? हाँ, तू इस रास्ते से जा और मैं वहां उस रास्ते से जाती हूँ। वो चली जाएगी, जल्दी जा। अगर तुझे मिली तो मुझे कॉल करना, ठीक है? कॉल करना मुझे। हाँ ठीक है। बाप रे,
784। Damn it. हेलो, देखिए मैम, पहले प्लीज शांत हो जाइए और धीरे धीरे बोलिए। हेलो, क्या आप सुन रही हैं? एक्सक्यूज मी, तुम कांग सुंग ये ही हो ना? क्या तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है? रुको, मुझे तो लगता है कि तुम वही हो। मैंने कहा ना मैं नहीं हूँ। तुम्हें ठंड लग रही होगी ना? आज बहुत से लोग तुम्हें ढूंढ रहे हैं। तुम्हारी कोई दोस्त बार बार मैसेज भेज रही है। क्या वो तुम्हारी खास दोस्त थी? वो तुमसे बात करने की कोशिश कर रही है। मुझे लगता है मुझे आज तुम्हें बताना होगा कि मैंने किसी और को ढूंढ लिया है। और इसका मुझे बहुत अफसोस है। इसीलिए मैं तुम्हें यह सब बता रहा हूं। उम्मीद है तुम मुझे माफ कर दोगी। वैसे तुमने उसे देखा होगा ना? वो तुम्हारे एक फ्लोर नीचे ही तो रहती है।
क्या कर रही हो? तुमने अपना फोन गिरा दिया था, क्या मैं कॉल उठा लूं? कोई है? प्लीज मेरी मदद कीजिए, बचाओ मुझे, प्लीज मेरी मदद करो। मार डालूंगी मैं तुझे। पुलिस, पुलिस, यहाँ मदद करो। उसका डोर लॉक सेम इसके फ्लैट जैसा ही था और कोड भी बिल्कुल सेम था। ठीक है, जो कह रही हो वो मैं मान लेता हूं, पर यह भी सच है कि कमरे में कुछ नहीं था। वहां जाके चेक करना चाहती हो? देखो, तुम्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए। क्या तुमने सच में उसका चेहरा नहीं देखा? कैसे देखती? उसका चेहरा देखने के चक्कर में ये मर भी सकती थी। अगर आप होते तो देखते उसका चेहरा। तो फिर तुम्हें ही कुछ ऐसा बताना पड़ेगा जो पक्का सबूत हो, नहीं तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर पाऊंगा। तुम्हारा फोन भी बंद है, इसलिए हम उसे ट्रैक भी नहीं कर सकते हैं। तुम श्योर हो कि तुमने फोन गिरा दिया था? इसने सुना था, वो कह रहा था कि यही उसका अगला निशाना है। उसकी
उसकी कलाई पर एक घड़ी थी। अरे यार, फिर तो क्या मैं भी सस्पेक्ट हूं? हाँ देखो। नहीं, मेरा मतलब वो घड़ी पुराने जमाने की थी। दे यार, हमें कुछ मिला है। लगता है आज हमारी लगने वाली है। देखो, मुझ पर ज्यादा शक मत करो। उसने खुद ही मुझे अपना विजिटिंग कार्ड दिया था। विजिटिंग कार्ड तो देने के लिए ही होता है। तुमने उस रात उसे बैंक के सामने से ले जाने की कोशिश की। तुम इस पर क्या कहना चाहते हो? मेरा नाम किम की कॉन्ग है। पता है मुझे। मेरा नाम किम की कॉन्ग है। मुझे पता है। किम की कॉन्ग। तुमने उसे स्टॉक किया है मिस्टर किम। क्यों उस रात उसके फ्लैट तक तुमने उसका पीछा किया, बताओ? क्योंकि मैं उस दिन बहुत गुस्से में था, इसलिए। उस कमीने ने सूट पहना हुआ था जैसे वो कहीं का राजकुमार हो। फिर वो उसके पीछे छिप गई और उसकी महंगी गाड़ी में बैठकर चली गई। मुझे उन दोनों पर गुस्सा आ रहा था, इसलिए मैंने उसका पीछा किया। आप खुश हो? अपनी आवाज नीचे कर, कमीने। मैंने उनका पीछा किया था। उसके बाद मैं वापस चला गया था। मैं सच बोल रहा हूँ। ये लो, पहले कॉफी पी लो, उसके बाद इस बात को निपटाते हैं आराम से। जरा इस पर नजर डालो। उसने विक्टिम को एक कचरे की थैली में डाला और उसे छत पर ही छोड़ दिया। क्या यह अजीब नहीं है? आखिर इसे उसे ऊपर ले जाने की जरूरत ही क्या थी? क्या यह अजीब बात नहीं है? तुम मुझसे ये सवाल क्यों कर रहे हो? मेरी मदद करो यार। मैं तुमसे पूछ रहा हूं क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वो कुछ दिखाने की कोशिश कर रहा होगा। क्या दिखाने की कोशिश? यही कि अगले तुम हो, या इसी तरह का कुछ। तुम्हें लगता है कि ये काम मैंने किया है, लेकिन मैं इतना पागल नहीं हूं कि एक इंसान के शरीर को इस तरह से काटूंगा। हाँ, मुझे लगता है ये आरी से किया गया है। देखो, मैं एक कारपेंटर हूं, इसलिए मुझे पता है कि चाकू या कुल्हाड़ी से ऐसा कट नहीं बन सकता। क्या हमने उसे आरी के बारे में बताया था? नहीं, हमने नहीं बताया था। वैसे तुमने ये घड़ी पहनना कब शुरू किया? इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि बहुत ही अच्छी लग रही है, बिल्कुल विंटेज की तरह। तुम बार बार ऐसी बकवास क्यों कर रहे हो? मैं निर्दोष हूं। वो बैंक वाली लड़की मुझे फंसाने की कोशिश कर रही है। क्या वो लड़की वहां से देख रही है? सुन लो, जब मैं यहां से निकलूंगा तो तुझे छोड़ूंगा नहीं। सुन रही हो ना? रुको, मैं छोड़ूंगा नहीं तुझे। जाओ, शांत रहो। तुम्हें पता है मुझे किस बात पर गुस्सा आ रहा है? कि मैं इतनी डरी हुई थी कि उस वक्त हिल भी नहीं सकी। मुझे खुद पर ये सोचकर गुस्सा आ रहा है कि मैं कुछ कर ही नहीं पाई। जब उसने उसे मारा, मैं कुछ नहीं कर पाई। मैं पुलिस को भी नहीं बता सकी। जब तू उससे लड़ रही थी, तब मैं जमीन पर पड़ी पड़ी कांप रही थी। मैं कुछ नहीं कर सकी। बेवकूफ हूं। इसमें तेरी गलती नहीं है। इंतजार करवाने के लिए माफी चाहता हूं। अब तुम जा सकती हो, बाकी आगे हम संभाल लेंगे। तो क्या ये वही इंसान है
90% तो उसने कन्फेस कर दिया है और बाकी चीजें भी हम उससे उगलवा ही लेंगे। और उसे डराने धमकाने के लिए सजा भी मिल गई है। जब हम फिंगरप्रिंट्स मैच कर लेंगे तब हम उसे गिरफ्तार कर सकते हैं। जब मैंने पहली बार रिपोर्ट की थी आपको मुझ पर शक हुआ था कि ये सब मैंने प्लान किया है। देखो, वो हमारा काम है कि हमको सब पर शक करना होता है। उसके लिए सॉरी, कुछ नहीं कर सकते। और अगर उसके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला तो वो मेरी तरह छूट जाएगा क्या? क्या ये आखिरी है? हाँ, थैंक यू सो मच। ओके, कोई बात नहीं। चलो चलो, आराम से, टूटे नहीं। ये लो कीज। आपको इतनी जल्दी नया घर मिल गया? हाँ, शायद किस्मत अच्छी थी। हाथ है यार। सामान सेट हो गया तेरा? नहीं, अभी तक नहीं। हमें आज चाइनीज फूड मंगवाना चाहिए। मैं ऑर्डर कर दूं क्या? नहीं, आज नहीं। यहाँ बहुत गंदा है। तुम बाद में आना जब मैं सेटल हो जाऊंगी। ठीक है। अरे, गंदे में खाना खाना ही तो मूविंग डे की खासियत होती है। ऐसा है क्या? हाँ, बिल्कुल। तो मंगवा लो फिर। लेकिन सबसे पहले मुझे विंडो गार्ड और डोर लॉक लगवाना है। सबसे ज्यादा जरूरी काम है। हाँ ठीक है, तो पहले वो सब करवा ले। मैं आ रही हूँ। देखो, ये बहुत जरूरी है। ग्योंगमिन के डैड उस दिन हॉस्पिटल में बेहोश हो गए थे। उसने जब शिफ्ट किया था तो अपने घर वालों को बताया क्यों नहीं? तुम उन्हें कॉल क्यों नहीं करते? उसका फोन स्विच ऑफ जा रहा है, इसीलिए तो मैं यहां पर आया हूं। उसकी मॉम ने मुझे भेजा है। मुझे नहीं पता था कि वो शिफ्ट हो चुकी है। देखो, मेरी बात को समझो। अब तो मुझे बता दो। लेकिन तुम आए क्यों हो? उसकी मॉम तो दायजुन में रहती है और मैं सेहुल में रहने वाला उसका कजिन हूँ। चलो, अब मुझे मूविंग एजेंसी का नंबर दो। सॉरी सर, असल में हाल में ही कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं, इसीलिए मैं आपको जानकारी नहीं दे सकता। अच्छा, क्या तुम उसे समझाओगे अगर उसके डैड को कुछ हो गया तो? हमारे पास चाबी की एक डुप्लीकेट होती है। आप चाहें तो बाद में इससे बनवा सकती हैं। थैंक यू। वेलकम। ओयोजू, मिस जो ग्यांगमिन, पार्सल दरवाजे पे है।
क्योचू, मुझसे बात करो। हेलो।